से इंटरनेट को बचा सकते हैं। तो और बात नहीं, चलो अब यहीं तक हमारी ऑफिस है, अब बंद करना देना पड़ेगा। ओके बाय। ये क्या सर, आज को एक शुरू हो गया है। हमारी ऑफिस फिर आगे की तरह हो जाएगा। मुझे बचाना, मुझे बचाना, मैं कहाँ जाऊँ? हिबात सर आप कहाँ है? मैं यही हूँ। मुझे बचाओ। हमारी चार टेबल सब टूट गई, अब हम क्या करें? वाह वाह, मुझे जल्दी जाना पड़ेगा। मुझे पुलिस ऑफिसर की ड्यूटी करना पड़ेगा। मुझे जाना पड़ेगा। हम किससे जाए? अभी तो कोई प्लान नहीं है। मेरी इस प्लान से आ जाओ सब। मैं तो बाकी हूँ, मुझे ले जाओ, मुझे कौन बचाएगा? फिर आगे की तरह टूटा फूटा एक एरिया, पीछे की फैक्ट्री भी टूटा फूटा, लेकिन फैक्ट्री कब आएगा पता नहीं। फैक्ट्री अभी आ गया। चलो, इंटरनेशनल पावरफुल इंटरनेट ऑफिस, इतने कुछ का क्या प्रयोजन? बस एक फैक्ट्री ही एक शहर के लिए यथेष्ट है।